बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू देसी हेल्थ टीवी। दोस्तों, बहुत ही अमेजिंग रेमेडीज़ आज आपके लिए लेकर आया हूँ। ठीक है, नज़ला ज़ुकाम खांसी और घर में अगर मच्छर आपके बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि सर्दियाँ हैं और मच्छर कुछ ऐसे भी ढीठ नस्ल के हैं जो कि सर्दियों में भी ख़त्म होने को नहीं आ रहे। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं नज़ला ज़ुकाम की, जो कि बच्चों, बड़ों और बूढ़ों तक ये असर दिखाने वाला एक ऐसा वायरस है जो कि सर्दियों के शुरू में पैदा होता है। और कुछ ऐसे अफराद होते हैं जिनको सर्दियां ख़त्म होने तक ये वबा फैली रहती है उनके अंदर, और बिल आखिर नज़ला ज़ुकाम उनके सर में, उनके दिमाग में खड़ा हो होकर उनके बालों को वाइट कर देता है। ठीक है, तो इसके लिए बहुत अमेजिंग रेमेडी आज आपकी खिदमत में 2-3 रेमेडीज़ पेश करने वाला हूँ। आपकी तवज्जो चाहूँगा। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको एक नुस्खा बता देता हूँ जो कि ख़ुद का आजमाया हुआ है। ठीक है, फैमिली में आजमा चुका हूँ और बहुत सारे लोगों को भी दे चुका हूँ। ठीक है, तो आइए चलते हैं, मैं आपको वो बता देता हूँ, फिर इसके बाद मैं आपको मच्छरों वगैरह के बारे में भी बताऊँगा सारी टिप्स। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों इंग्रेडिएंट्स मैं आपको बताता चलता हूँ। दोस्तों, ये सामने आपके पड़ी हुई है कलवंजी। ठीक है, कलवंजी को मैंने पीस लिया है। कलवंजी किसी भी जगह से बारियात मिलने वाली बहुत आम सी चीज़ है। मैंने इसको पीस लिया है, बिल्कुल पाउडर की माने इसको बना लिया है। ठीक है, दूसरे नंबर पर मैंने लिया है मस्टर्ड ऑयल, यानी कि सरसों का तेल। आप जैतून का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं और कोई और तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल लिया है। ठीक है, अब आपने करना क्या है दोस्तों, एक फ्राई पैन लेना है। ठीक है, फ्राई पैन में आप तकरीबन से तकरीबन आधा कप मस्टर्ड ऑयल का उसमें डालिए। ठीक है, और ऊपर से तकरीबन 2 से 3 चम्मच कलवंजी के, ठीक है, उसमें शामिल करके, कलवंजी के पाउडर के, ठीक है, उसमें शामिल करके उसको अच्छी तरह से आपने बिल्कुल इसको जला लेना है। तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए अच्छे से इसको आपने पकाकर बॉयल करके जला लेना है। फिर इसके बाद आपने इसको छान लेना है। ठीक है, मैंने इसको बनाया हुआ है, मैं आपको बता देता हूँ किस तरह का दिखता है ये आप देख सकते हैं दोस्तों। ठीक है, मैंने इसको छाना है, पहले ऑयल को जलाकर, ठीक है, अच्छे से कलवंजी के अंदर इसको मैंने जलाया है, फिर इसको मैंने छान लिया है। ठीक है, कलवंजी का जो पाउडर था वो अलहदा हो चुका है, जो एक खालिस ऑयल था, जो एक रस था, वो मेरे पास निकल आया है। ठीक है, अब मैंने क्या करना है, आप लोगों ने क्या करना है, तमाम लोगों ने, तमाम सब्सक्राइबर्स ने क्या करना है, इस गंदी सर्दी में, खुश्क सर्दी में आप लोगों ने रात को सोने से पहले इसके 2 ड्रॉप्स, ठीक है, एक सुराख में डालिए नाक के और दूसरा दूसरे सुराख में डालकर आप सो जाइए। जब आप सुबह उठेंगे, इससे आपका ये होगा, रात भर में आपका नाक बंद हरगिज़ नहीं होगा, क्योंकि कलवंजी इसमें ऐड हो रही है। ठीक है, और आपको तकरीबन 3 दिन के अंदर, 3 दिन रेगुलर आपने यूज़ करना है, गारंटेड है 3 दिन के अंदर आपका फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी बिल्कुल रफ़ा दफ़ा हो जाएगी और आपको किसी भी किस्म की तकलीफ़ नहीं होने वाली। और इसके आपके नाक के अंदर के जो रगें हैं वो भी खुलेंगी और आपको सुकून पहुंचेगा, आपके दिमाग को भी। ठीक है, तो आइए चलते हैं दूसरी रेमेडी की जानिब, जो कि है दोस्तों वो भी नज़ला ज़ुकाम के लिए ही है। उसके लिए आपको सबसे पहले लेना है दोस्तों लेमन ग्रास। लेमन ग्रास एक ऐसी चीज़ है जो कि किसी भी जगह से बासानी बारियात मिल सकती है। ठीक है, लेमन ग्रास आपने लेने हैं, इसके पत्ते होते हैं, ठीक है, जैसे कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहे हैं, इस टाइप के होते हैं। और दूसरे नंबर पर आपने लेनी है दारचीनी। ठीक है, दारचीनी आपने लेनी है। और तीसरा नंबर पर आपने लेना है शहद और चौथे नंबर पर आपने लेना है लेमन। सबसे पहले करना क्या है, एक बॉयल कर लीजिए पानी। ठीक है, उसमें आप तकरीबन 2 चम्मच, ठीक है, 2 चुटकियाँ आप भरें लेमन ग्रास की और उठाकर उसमें बॉयल कर लीजिए अच्छे से। और तकरीबन 2 से 3 टुकड़े दारचीनी के उसमें ऐड करके अच्छे से उसको 15-20 मिनट के लिए बॉयल करिए, ढक्कन बंद करके। ठीक है, फिर इसके बाद उसको उतार लीजिए, थोड़ा सा ठंडा हो लेने दीजिए। फिर उसमें लेमन हाफ और 1 चम्मच शहद, उसमें मिठास पैदा करने के लिए, चीनी हरगिज़ ऐड नहीं करनी, उसमें ऐड करके अच्छे से ये एक टी तैयार हो जाएगी, एक कावा तैयार हो जाएगा। ये आपने पीना है तकरीबन दिन में 2 बार। ठीक है, दिन में 2 बार इसका इस्तेमाल करिए। 2 दिन में नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल आपसे किनारा कर जाएगा, क्योंकि ये गर्म होता है बहुत ज़्यादा। ठीक है, आपको अंदर से तफहीम पहुंचाएगा, आपके नसों, फेफड़े और आपके गले को बिल्कुल फ्रेश रखेगा और आपके अंदर से जितना भी नज़ला ज़ुकाम होगा उसको सुखा कर ये फुजले के ज़रिए बाहर निकाल देगा। इस दौरान अगर आपको बलगम की शिकायत हो तो आपने बलगम को अंदर नहीं लेकर जाना, बल्कि उसको थूक देना है। ठीक है, क्योंकि ये जैसे ही आप पीना शुरू करेंगे आपको बलगम आएगा और ये इसी की रिज़ल्ट है कि आपका ये बलगम बिल्कुल ख़त्म कर रहा है। ठीक है, अब तीसरी रेमेडी जो लास्ट और फाइनल रेमेडी है, जो कि सर्दियों में लोगों को
बीमारी का बायस बना रही है, वो है मच्छर। ठीक है, मच्छर और ऐसे कीड़े जो कि आपको बीमार कर रहे हैं, आपको मालूम नहीं होता, वो आपको डंग जाते हैं और आप उसकी वजह से बीमार हो जाते हैं। सबसे पहले दोस्तों क्या करिए, काफूर मिलती है एक चीज़, बहुत आम सी चीज़ है। काफूर आपको किसी भी पंसार स्टोर से बासानी मिल सकती है। ठीक है, काफूर मुट्ठी भर लीजिए, उसको जला लीजिए। जिस कमरे में, जिस घर में मच्छर हैं, जिस रूम में आपके, ठीक है, मच्छर बहुत ज़्यादा हैं जो कि निकलने का नाम नहीं ले रहे, बेड के नीचे या किसी और सोफ़ास वगैरह के नीचे घुस जाते हैं, तो आपने क्या करना है, रूम को बंद करना है और उसमें काफूर को जलाकर अच्छे से उसका धुआं आप दीजिए, पूरे रूम के अंदर उसको रख दीजिए और फिर इसके बाद आप रूम को क्लोज़ कर दीजिए और बाहर चले जाइए। जब आप थोड़ी देर बाद आएंगे तो कमरे में धुआं ही धुआं होगा। ठीक है, और मच्छर आपको बाकायदा मरे हुए दिखाई देंगे। ठीक है, जिस जिस जगह पर आपने देखा होगा मच्छर, वहाँ पे आपको मरे हुए दिखाई देंगे। ठीक है, फिर इसके बाद आप दूसरे रूम में चले जाइए। इसी तरह करते करते पूरे घर का आप मच्छरों से सफाया कर दीजिए। और इसकी एक ऐसी स्मेल होती है जो कि इंसान को बुरी नहीं लगती, लेकिन जो ऐसे हशरात होते हैं उसको बुरी लगती है और वो इस चीज़ से मर जाते हैं और दोबारा उसी जगह पर आ नहीं जाते, क्योंकि वो ऑलरेडी जब वहाँ पर काफूर की धुनी वहाँ पर लगी होगी तो उस रूम में इंटर ही नहीं होगी वो चीज़। ठीक है, तो दोस्तों बहुत कमाल की रेमेडीज़ मैंने आज आपकी खिदमत में पेश की हैं। उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।